सर्दियों में मुंबई से कश्मीर जाना है तो रविवार रात 9:50 पर बांद्रा से गाड़ी संख्या 09097 श्री माता वैष्णो देवी कटरा एक्सप्रेस पकड़ लो, जो कि वाया बोरीवली, वापी, वलसाड, सूरत, वडोदरा, रतलाम, कोटा, सवाई माधोपुर, गंगापुर, मथुरा, दिल्ली अंबाला छावनी, भंडारी कला, जलंधर, पठानकोट से होते हुए तीसरे दिन सुबह 8:30 पर जम्मू तवी स्टेशन पर उतारती है। वहां से बस पकड़ लो जो 6 घंटे का सफर करके श्रीनगर उतारती है। रेलवे की सटीक जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।